हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द तपन इलेक्ट्रिकल यूट्यूब चैनल। आप देख सकते हैं मेरे हाथ में एक पुराना एम्पलीफायर बोर्ड है। पूरी तरह से पुराना है। आप देख सकते हैं सर्किट वगैरह कुछ भी नहीं है, सिर्फ ब्लूटूथ मॉडल है सही है, और सब के सब खराब हो चुका है। बहुत ही पुराना है, स्विच वगैरह नहीं काम करते हैं। तो आज मैं इसे एक 3055 का जो सर्किट आती है उसमें लगाएंगे, और इसे नया तरीके से हम 3055 की एक नया किट लगाएंगे। उसके बाद एक नया तरीका से हम एम्पलीफायर बोर्ड बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं जो स्विच वगैरह है मैंने कैबिनेट से बाहर निकाल ली है, स्क्रू वगैरह खोल के। अब अच्छी तरह से देख सकते हो जो स्क्रू वगैरह है सब के सब खुली है, सिर्फ ब्लूटूथ मॉड्यूल रखा है क्योंकि वो सही है। FM mode.